क्या आपको पता है कि कुछ तोते 80 साल तक जी सकते हैं? ये ज्यादातर पालतू जानवरों से ज्यादा जीते हैं। और भी मजेदार जानवरों की बातें जानने के लिए सब्सक्राइब करें। तोतों की चोंच बहुत मजबूत होती है। इसका इस्तेमाल नट्स और सीड्स को तोड़ने के लिए करते हैं। उनकी चोंच लगातार बढ़ती रहती है, बिल्कुल हमारे नाखूनों की तरह। ये पक्षी ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इलाकों में पाए जाते हैं, जैसे कि साउथ अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया। तोते सामाजिक प्राणी हैं। इन्हें अपने मालिकों के साथ बातचीत करना बहुत पसंद होता है। अगर इन्हें अकेला छोड़ दिया जाए तो ये उदास भी हो सकते हैं। तो अगर आपके पास तोता है तो उस पर खूब ध्यान दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए शुक्रिया। अगली बार मिलते हैं।